And most beneficent, who is Rahman and Rahim, who is Ghafur and Rahim. Assalamu alaikum, my old fellows and my honorable teacher and ma'am. Assalamu alaikum, Sir Ashfaq Hussain Mirani and Cassandra Major. Sajdon mein sar jhukane se ibadat nahi hoti Iqbal. Sajdon mein sar jhukane se ibadat nahi hoti Iqbal. Dil ka jhukna bhi lazim hai. Now I would like to call Hafsa for tilawat Quran Pak. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم. محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لہو قلم تیرے ہیں. Now I would like to call Saba for Nat Maqbool sallallahu alaihi wasallam. Main bhi madine jama jama mera ji kar de aah ka dil dal sunama sunama mera ji kar de. Main bhi madine jama jama mera ji kar de aah ka dil dal sunama sunama mera ji kar de. Apne जैसा कि हम जानते हैं कि दुनिया की आबादी दिन ब दिन बढ़ती जा रही है. अगर बात की जाए दुनिया की आबादी के हवाले से तो हमारा मुल्क आबादी के लिहाज से छठे नंबर पर आता है. अगर बात की जाए बड़े आदम की तो हम एक ऐसे बड़े आदम में रह रहे हैं जिसकी आबादी दुनिया के आबादी के दो हिस्सों पर मुश्तमिल है. इसके बारे में चंद लाइनें बताने के लिए मैं बुलाना चाहती हूँ हुरिया को कि वो आए और अपने ख्याल का इजहार करें. I am Huria from class matric in the Hope High School, Nirva Gorchani. Population is a continuously increasing in the numbers of pupils in the world. In last 400 years, the world of the populations has grown 14 times faster. The population grows because there are more births than deaths. The population of most developing countries in the increasing rapidly. This is a mainly because people in many these countries tends to have more children. The main funds for children are causes one, low literacy rates, number two, preferences for sons, number three, poverty, number four, social security for all ages, number five, troubles complicated and family, number six, अर्ली मैरिज. थैंक यू. जिस तरह आबादी बढ़ने के वजहात बहुत हैं, इसी तरह इसके नुकसान भी बहुत हैं. इन नुकसान पर रोशनी डालने के लिए मैं बुलाना चाहूंगी मेरे दोस्त जहरा को. वो आए और अपने ख्याल पर रोशनी. अस्सलाम वालेकुम ऑल ऑफ यू. As my friend explained the causes of increasing population, now I am here to explain the effects of increase in population. Our population keeps on growing. There is a serious concern show by expert that whether there will be enough land, agriculture, animal and livestock to support this growth
of population. How will it affect our environment? How many people can our planet support? There are the questions we should ask ourselves. No one really knows. The world population was estimated to have reached 6 billion mark on 12 October 1999. As it is grow, the way it will reach 10.7 billion. The increase in population created following problem. Number one, residential problem. Number two, problem of health and cleanliness. Number three, problem of transportation. Number four, the environmental problem. Number five, problem of education. And number six, human values. Thank you. जैसा कि आप जानते हैं कि आबादी की वजूहत और नुकसान बहुत सारे पाए जाते हैं, जिसकी वजह से सबसे बड़ी जो वजह हमारे यहाँ पाई जाती है वो कम उम्र में शादी है आगाही, और दूसरी वजह ये पाई जाती है कि आगाही ना होने की वजह से ये तमाम वजूहत बनती हैं। मजीद इसके बारे में बताने के लिए मैं अपनी क्लास फेलो महक को बुलाना चाहूंगी कि वो आए और अपने ख्याल का इजहार करें। मोहतरमा उस्ताद इकराम और मेरे हमजमाई साथियों, अस्सलाम वालेकुम। आज का मेरा मौजू है वो है छोटी उम्र में शादी करने के नुकसान। कम उम्र में लड़कियों की शादी करने से वो लड़की ना ही घर संभाल सकेगी और ना ही आगे बढ़ पाएगी। छोटी उम्र में उसके बच्चे होंगे, वो अपनी सेहत का भी ख्याल ना रख सकेगी और उम्र से पहले ही बूढ़ी हो जाएगी। इसकी तमाम ख्वाहिशात भी पूरी ना हो सकेगी। इसी वजह से आबादी भी बढ़ रही है, इसलिए लड़कियों की शादी इबादत होने के बाद सही उम्र में की जाए ताकि वो अपनी जिंदगी अच्छी तरह गुजार सके। थैंक यू। हम अच्छी तरह से जानते हैं कि आबादी बढ़ रही है, हमारी पॉपुलेशन घटने के बजाय दिन ब दिन बढ़ती जा रही है या पॉपुलेशन बढ़ रही है। इस पॉपुलेशन को अच्छे से इस्तेमाल करें। जैसे कि हम एक टॉपिक पे बात कर लें, अर्ली चाइल्ड मैरिज। लड़कियां जैसे पैदा होती हैं तो उनकी शादियां तय की जाती हैं और उनकी शादियां करा दी जाती हैं, उनकी 10 साल भी उम्र नहीं होती। तो ये एक ऐसा केस है जिसमें हर लड़की मुतला हो जाती है। अगर लड़की एक सोसाइटी में रह रही है, एक लड़की अगर एक सोसाइटी में रह रही है तो उस लड़की को उस सोसाइटी के पूरे राइट्स मिलने चाहिए, पूरे हक मिलने चाहिए जो उस लड़की के हक हैं, जो उस लड़की के राइट्स हैं। ह्यूमन राइट्स हर लड़की का हक होता है। एक लड़की सोसाइटी में है, उस लड़की जब बढ़ती जाती है तो उसके ख्वाब, उनकी ख्वाहिशें भी बढ़ती जाती हैं। तो हम उनको उनकी ख्वाब की मंजिल तक जाने दें, ऐसा ना कि उनके शादी करा दें, उनको उस खड्डे में धकेल दें जो वो खड्डा नहीं खोदना चाहिए हम लड़की के लिए। लड़की को पढ़ने दें, उसका मुस्तकबिल उसकी सोच पे जाने दें, उसे उस पे थोड़ा सा यकीन करें। मैं अक्सर ये कहना चाहती हूँ उन वालदीन को जिनके पास बेटियां हैं, बेटियां अल्लाह ताला की नेमत हैं, उन नेमत को समझें और उन बेटियों को पूरे पूरे हक दें ताकि वो आगे बढ़ के हमारे मुस्तकबिल, हमारे पाकिस्तान का नाम रोशन करें। लड़कियां क्यों कुछ नहीं कर सकती? अक्सर बोला जाता है लड़कियां कुछ नहीं कर सकती, लेकिन मैं कहती हूँ लड़कियां अगर मर्द को पैदा भी कर सकती है ना तो बहुत कुछ कर सकती हैं। तो अपने हक के लिए उठो, उन औरतों की तरह बनो जो औरतें पहले पाकिस्तान का नाम रोशन कर गई हैं। उनमें एक औरत बेगम रानिया लियाकत अली आती है। बेगम रानिया लियाकत अली सेक्रेटरी की हैसियत से उन्होंने काम किया। अब वो औरत जो कायद आजम की बहन कहलाती है, मोहतरम फातिमा जना। फातिमा जना अपने भाई के कदम शाना बशान खड़ी रही, अपने भाई के साथ पाकिस्तान के फ्यूचर के लिए उन्होंने सोचा। वो अपने भाई के साथ कदम कदम मिलाकर चल रही थी। क्या वो औरतें नहीं थी? वो औरतें थी, वो आपकी तरह थी। उन्होंने भी पढ़ा, उन्होंने भी लिखा, अपने पाकिस्तान अपने मुस्तकबिल के लिए सोचा। ये वो औरतें हैं जिनका जिक्र हम आज भी अपने हिस्ट्री में सुनते हैं। हमारी अगर हिस्ट्री आप खोल के देखें तो मैं नहीं कहती कि जितना मर्द है उतनी औरतें भी हैं, औरतें और मर्द इक्वल होते हैं। तो काइंडली लड़कियों को अपने राइट्स दें, हक दें जो उनके हक है। थैंक यू। And now I would like to call Ma'am Farzana for share her views on early child marriage. Clapping for Ma'am Farzana. Bismillah shaitan rajeem. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Who are the chief guests? Welcome. Welcome.
मेरा जो आज क्लब खुशहाली का मौका दिया गया है वो कम उम्र की शादी है। जैसा कि हम हमारे माहौल के अंदर बच्ची पैदा होते ही हम लोग उसकी रिश्ते के बारे में सोचते हैं कि बच्ची पैदा हुई है हम उसका रिश्ता तय कर देते हैं, फिर कुछ महीनों के बाद ही थोड़ी सी बच्ची बड़ी होती है तो हम हमारे वालदैन क्या चाहते हैं कि हम उसकी जल्दी से शादी कर दें और यानी कि बच्चों को पढ़ाएं लिखाएं और बच्चियों को हम पढ़ाते नहीं हैं, बच्चियों की जल्दी से हम लोग शादी कर देते हैं कि ये क्या है बच्ची की आज भी हमने शादी करनी है और कल भी हमने शादी करनी है, इसलिए ना ही हम उनको स्कूल भेजते हैं। पहले ऐसा होता था कि स्कूल बिल्कुल भी नहीं थे, आम गांव के लोग होते थे, देहाती होते थे, बिल्कुल जाहिल यानी कि अनपढ़ होते थे, पढ़े लिखे नहीं होते थे, उन्हें शऊर नहीं होता था तालीम का, वो लोग तालीम के बगैर एक नामुकम्मल यानी कि शख्स कहलाते थे, यानी उनके अंदर तालीम नहीं था तो कुछ भी नहीं थे वो लोग, अपनी तालीम उन्होंने तालीम हासिल नहीं की और वो लोग जैसे ही बच्ची बड़ी होती थी शादी कर देते थे। बच्ची की उम्र खेलने कूदने की थी और वो अपने भाई को देख रही है कि उसका भाई स्कूल जा रहा है, उसके दिल में भी बहुत सी ख्वाहिशात होती थी कि मैं भी स्कूल जाऊँ, मैं भी पढ़ूँ इसकी तरह, मैं भी तैयार होकर जाऊँ। लेकिन क्या होता था कि हम बच्चियों को स्कूल घर से बाहर ही नहीं निकलने देते थे, हम बच्चियों को जल्दी से शादी कर देते थे। जब उस बच्ची की शादी कर दी गई तो वो बच्ची कुछ ही माँ के अंदर यानी कि एक वो माँ की सूरत इख्तियार कर लेती थी, प्रेग्नेंट हो जाती थी। इस तरीके से वो हर साल प्रेग्नेंट होती गई और वो ना ही अपने बच्चों की अच्छी तरीके से तरबियत देती थी। अगर हमारे मुल्क के अंदर ऐसा होता है कि एक माँ पढ़ी लिखी होगी तो 10 खानदान को संभाल सकेगी, जब वो बच्ची बड़ी हो जाती है, खानदान में शादी हो जाती है तो उसके आए हर साल बच्चे पैदा होते रहते हैं, इस तरीके से आबादी बढ़ती रहती है। हमें चाहिए कि हम ना उम्र में शादी नहीं करें और ना ही वो माँ अपनी सेहत का ख्याल रखती रहती है, अपने बच्चों की तबीयत में लगी रहती है, अपने खानदान के बारे में काम करती रहती है और वो माँ अपने आप को बिल्कुल नहीं देखती, उसको हजारों किस्म की बीमारियाँ हो जाती है और वो इस तरह जल्दी मौत भी उसकी वाकिया हो जाती है। हमें चाहिए कि हम अपनी कम उम्र की बच्चियों की शादी ना ही करें और अब यानी कि बहुत आम हो चुका है कि हर हमारे हुकूमत ने भी ऐलान किया है कि 18 साल की उम्र में शादी होनी चाहिए, 18 साल से पहले बिल्कुल भी शादी नहीं करनी चाहिए। उस बच्ची के अंदर इतना शौक हो, जज्बा हो कि वो भी पढ़े लिखे और अच्छी एक खवातीन बने, माँ बने, अगर स्कूल जाएगी पढ़ी लिखी होगी तो अपने खानदान को लेकर चल सकेगी और यानी कि अच्छी तरीके से संभाल सकेगी। थैंक यू। नाउ आई वुड लाइक टू कॉल बरकत फॉर सॉन्ग। उम्र में शादी है बर्बादी, कम उम्र में शादी है बर्बादी, कम उम्र में शादी है बर्बादी, बच्चों का मुस्तकबिल ना बिगाड़े, बच्चों का मुस्तकबिल ना बिगाड़े, छोटी सी उम्र में शादी ना करवाए, कम उम्र में शादी है बर्बादी, कम उम्र में शादी है बर्बादी, सेहत का नुकसान और बढ़ जाएगी आबादी, और बढ़ जाएगी आबादी, सेहत का नुकसान और बढ़ जाएगी आबादी, और बढ़ जाएगी आबादी, कम उम्र में शादी है बर्बादी, कम उम्र में शादी है बर्बादी, ये गलत ये गलत ये गुनाह, बच्चों को तो ना दें ऐसी सजा, ये गलत ये सजा, ये गलत ये गुनाह, बच्चों को ना दें यूं ऐसी सजा, कम उम्र में शादी है बर्बादी, शादी है बर्बादी, कम उम्र में शादी है बर्बादी, कहता है बच्चों को बचाएं, कहता है लास अपने बच्चों को बचाएं, छोटी सी उम्र में शादी ना करवाएं, कहता है लास अपने बच्चों को बचाएं, अपने बच्चों को बचाएं, छोटी सी उम्र में शादी ना करवाएं, कम उम्र में शादी है बर्बादी, शादी है बर्बादी, कम उम्र में शादी है बर्बादी। आबादी के बारे में मजीद बताने के लिए मैं बुलाना चाहती हूँ हमारी बहुत ही प्यारी टीचर यास्मीन को। अस्सलाम वालेकुम टू ऑल।
I am Yasmin and I am a science teacher at here. I would like to talk about early age marriages. यकीनन बहुत सेंसिटिव इशू है. अर्ली एज की शादियाँ जो हैं बहुत नुकसानदेह हैं. माशरे के अंदर बच्चियाँ अपने आप को संभाल नहीं पा रही होती और उनको इस बखेड़े में डाल दिया जाता है, तो यकीनन माशरा जो है प्रॉब्लम्स फेस करता है बहुत ज़्यादा, और आने वाली जनरेशन्स को भी माएँ जो है बहुत अच्छी तरह तालीम और तरबियत नहीं दे सकती हैं, क्योंकि उनको खुद को जब तालीम और तरबियत या वो फैसिलिटीज़ नहीं मिल पाई हैं तो वो आगे कैसे जो है डिलीवर कर सकती हैं. तो यकीनन जो है इस बात का बहुत ज़्यादा ख्याल करना चाहिए कि अर्ली एज में शादी बिल्कुल ना करें. बच्चों को पहले अपने आप जो है वो उस काबिल होने दें कि वो खुद अपने आप को संभाल पाएं, उसके बाद वो अपने अपने जो है दीगर मसाइल को देख सकें. और एक और भी बहुत बड़ा इशू है कि अर्ली एज में लोग शायद गुर्बत की वजह से या पता नहीं क्या प्रॉब्लम है जिसकी वजह से लोग शादियाँ तो कर देते हैं लेकिन फिर मुआशरे में उनको जो है उनकी ज़रूरियात पूरी नहीं कर पाते, तो इसकी वजह से भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती हैं. उन एक साथ जो है बहुत सारी फैमिलीज़ रह रही होती हैं तो वो भी जो है बहुत ज़्यादा मसाइल का सामना करते हैं लोग. अपनी बेटियों को पढ़ाएं लिखाएं और उनका मुस्तकबिल सिक्योर करें और उनको अपने पैरों पर खड़े होने का दम दें, उन्हें एक हौसला दें, उन्हें अपना एटीट्यूड दें. अब मैं बुलाना चाहूँगी मेरी प्यारी दोस्त संध्या को कहवाएँ मजीद. अस्सलामुअलैकुम सबका पहले आयल मेहमान के भलीकार चवंदस. मुझे अरे जो मौजू आए नंढड़ी उम्र की शादी, नंढड़ी उम्र में शादी न करण घुर्ज. असा जो मुल्क ज्यादा तरक्की पजीर है जिथे मानून के पूरी खाद खुराक नथी मिले, नंढड़ी उम्र की शादी बाद माओ के भी पूरी खाद खुराक नथी मिले, जै करे अक्सर मायरू या इन जा औलाद खाद खुराक के सबब फौत थी वन था. जै जो एक मिसाल थरपारकर में कोठे वने तो ही मुझे नंढड़ी तकरीर सिंध में थींदड़ नंढड़ी उम्र वारन शादियुनि लाइ हिकु मिसाल आहे. दुनिया जॾहिं तिबी तहक़ीक़ जी बुनियाद बणाए सम्झी बुरियुनि रिवायतुनि सां हथु कढी रही आहे, असांखे घुर्जे त असीं हिन मसइले ते थोरो सोचियो ऐं हिन में कुझु कयो. आई वुड लाइक टू कॉल आवर लवली गेस्ट मिस कैडेन पी को बुलाना चाहूंगी कि वो आए और तफ़सील कुछ बताएं. Hello everybody, my name is Tabs. I'm a researcher from the University of Ottawa in Canada. So I've traveled a very long way to be here and I'm so happy I get to be here and see all of you. So I'm here with the Peace Foundation. But really the only reason I'm able to be here and see you is because of all the schooling that I did. I mean, I finished high school and then after that I went on to university and did a BSc and then now I'm doing my MSc. All those years of education, that's why I have the opportunity to come here and experience so many things, and it's opened so many doors for me. And I was really fortunate enough that my mother and my father, they really pushed to make sure that I knew that my future was what I needed to focus on. That was really something that was really ingrained in me from a very young age, that you, like me, go to school, work, get your education, build your future, and it's only through putting yourself first and building a future for yourself that you're then able to really give back to your community and really create change and make everything for the better. And you guys are all very brilliant, intelligent students, and you have so much that you can offer. They have already bring the change, because before that they were not going to schools. Mm-hmm. But when we mobilize them and when we did meetings with their parents and force them to educate, at least educate girls. So they have allowed them to come in this school, and now they are things going very well. Yeah. And we all are proud of them because they are coming from the remote areas, they are coming from the rural areas, from backward families, poor families, they are coming, and this school is giving the free education, free of cost education to them. And they are our donor, funded by the Sindh Education Foundation. We are working under them, and we are very, really. So we should clap for all of you for being here and really giving your education. Thank you. And really, we feel pleasure that you are here, and
and I will suggest you please like them in their future. What they are, what will be their, what they will be in their future. What you have to suggest them for their education in the coming years. What you will. What do I suggest? I don't know. I just education in general. Just whatever. Just really pour your heart and soul into your education and really never underestimate the value of having an education and coming and learning. And it just, that's what opens the gates to so many possibilities for you and your future. So really never, don't disvalue your education and don't disvalue yourselves and the change that you can bring. And like they said, you just being here is already creating so much change. So just don't stop, keep going.